आज का खास सबक, जहां आपकी ज़रूरत ना हो वहीं पे बैठे रहें और तपने वालों को मज़ीद तपाएं। जिनको मसला होगा खुद ही उठ के चले जाएंगे, हमें क्या। वेलकम है आप सबका फ़न विद मिनाल के पार्ट 4 सीरीज़ में। फ़न विद मिनाल में सोशल मीडिया से ढूंढकर लाई गई बहुत ही ज़बरदस्त फ़नी वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं, तो वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना। तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। इस मास्क का इस्तेमाल देखकर तो आप हैरान हो जाएंगे। तो कैसा लगा आप लोगों को हमारा लाइन सिंगर? तू नहीं बच के रह। और जब ऐसे काम हो तो ये तो होना ही था। ताते को। तो मालाका। और इस बच्चे ने सोचा आप कितना ही मना कर लो, मैंने तो ये लेनी लाजमी है। समझदार होना कभी महंगाई भी पड़ जाता है, इस वीडियो के बाद आपको पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।